नमस्कार। देखिए, आज हमारी दुकान पे सुपर स्प्लेंडर बाइक आया है। इसका एक्चुअली प्रॉब्लम हम आप दिखाते हैं। देख सकते हैं टायर पूरा घिस चुका है इसका, और एक साइड से खा रहा था, तो हम इसको टायर को पूरी तरह से चेंज करेंगे। इसको डालेंगे सकते हैं। अभी हमने टायर डाल दिया है, अभी बिंदास घूम रहा है चक्का भी। तो अच्छा लगा तो वीडियो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।